Hi guys, wish you a very very good morning. This is me, Aish Joshi, and you are watching me on the channel of Achieve. So here it is, 3rd of October 2020, and we are going to take today's the Indian Express editorial analysis. Here in this video, we are going to take every individual article from your editorial section of the Indian Express newspaper. Okay, so first of all I would like to request you, don't forget to go through the like, share and subscribe button. And if you really like the video, basically what we are doing, we are just decoding, I am just decoding the articles for you, because somewhere editorial section is important for your exams, IAS exams, UPSC exams, and for all these examinations you should go through the editorials of newspapers, because it will give you an idea, or it will change to create it will have to create or change your mindset. Okay, so this particular section, or this particular editorial section of your newspaper, is helpful to you to get a new idea of education, or the new idea of taking any individual topic or concern. Okay, so what we are doing here, we are creating, or we are, I can say, decoding the editorial section, or in every individual article, in a manner that you can understand the article and you don't need to go through the newspapers for 1 hour, 2 hour or 3 hours. Okay, somewhere I had heard about that, even I am also experienced that when we initiate the newspaper, or we go through the, especially the Hindi medium students, when they go through the newspapers and understand the things, then they got that, oh my god, it's taking too much time to go through the newspaper, because every individual article is taking time, because the language of editorial section is quite difficult, or quite complicated to understand. Okay, so somewhere the level of newspaper is quite high, the Indian Express as well as the Hindu. So we are taking both the newspapers for you, we are decoding every individual section for you from article editorial section. Okay, so don't forget to go through the like, share and subscribe button, and please do like, share and subscribe. And let's start today's the Hindu news, today's the Indian Express editorial analysis. Okay, the first news is based on, as you know very well, the hot topic of India, this is going on, that is the rape case. Rape case is being done in UP, and the government is going to, even according to the political situation, according to the media, the UP government is trying to make it a section according to the Hinduism, or a religionism section, or I can say it is creating a differentiation between both the sectors of upper and lower class of society. Okay, so basically what happened here, there is a family, a Dalit family, okay, and basically I have to explain in Hindi, because I have Hindi medium students as well, so I will also explain in English as well, but somewhere we need to focus on Hindi. Okay, so what happened, there is an outlaw, hua ye hai ki ek family hai, Dalit family jo UP ke andar rehti hai, aur uski us family ki jo beti hai, 19 years old daughter, use bahut buri tarike se group of men ke se jo hai, ya unke dwara, kuch logo ke dwara mil karke uske sath rape kiya jata hai, aur jaise hi rape kiya jata hai to kuch time baad jab उसकी कंडीशन बहुत ख़राब हो जाती है, उसकी कंडीशन इतनी ख़राब है, उसी के घर के पास जब उसके साथ ये सब कुछ होता है, तो उसकी रीढ़, अच्छा सिर्फ रेप ही नहीं, उसकी रीढ़ की हड्डी जो है उसे तोड़ दिया जाता है, उसके काफ़ी सारी जो है बोन्स ब्रोकन पाई गई है, जिसके कारण उसे पैरालिसिस हो चुका था, और ये सब चीज़ें घटनाएँ घटित होने के बाद जब वो पुलिस के पास जाती है, तो पुलिस जो है किसी तरीके का कोई केस दर्ज नहीं करती है, इवन कोई कार्रवाई नहीं करती, क्योंकि वो दलित फैमिली है, और जिन लोगों ने उसके साथ रेप किया है वो हायर कैटेगरी के लोग हैं, या अपर ग्रेडेड लोग हैं, या अपर क्लास फैमिली, हिंदू फैमिली, हिंदू हायर कर फैमिली जो है उससे बिलोंग करते हैं. तो अल्टीमेटली इस पूरे आर्टिकल के अंदर जो है ये बताया गया है, और इतना ही नहीं, जिस समय जो है वो ये बयान देती है, और मीडिया जब इस बात को या आम जनता की बात पहुंचती है, और उसके खिलाफ जब आवाज़ उठाई जाती है, तो अल्टीमेटली वहाँ के लोगों को, उस फैमिली को जो है,
जो वहाँ पे पॉलिटिकल इश्यूज रोकने के लिए, लोगों की आवाज़ को दबाने के लिए, सरकार के खिलाफ लोगों की आवाज़ को दबाने के लिए वहाँ पुलिस को दीवार बनाकर खड़ा कर दिया जाता है, बैरिकेड्स लगा दिए जाते हैं और पुलिस की एक दीवार खड़ी कर दी जाती है। व्हाट मेक्स अ पावरफुल गवर्नमेंट? एक पावरफुल गवर्नमेंट वो नहीं होती है जो इनसिक्योर हो करके पुलिस को दीवार के तौर पे इस्तेमाल करे, बल्कि पावरफुल गवर्नमेंट वो होती है जो किसी पर्टिकुलर सेक्शन की परेशानी को लेकर के आम जन तक पहुँचे, है ना, सिक्योरिटी हो उनको, पब्लिक उनकी सिक्योरिटी हो, ना कि इनसिक्योरिटी। तो पर्टिकुलर इस मुद्दे के अंदर जो है, आम जन के व्यू से अगर बात करें तो बैरिकेड्स लगा करके लोगों की बातों को दबाने के लिए लोगों पर पुलिस इम्पोज कर दी गई एरिया के अंदर, जिस एरिया में जो है अपोज किया जा रहा था मैटर को, वहाँ पर पुलिस इम्पोज कर दी गई। और इतना ही नहीं कि ये भी डिसाइड कर दिया गया कि वो फैमिली जो है विलेज से बिल्कुल कट के रहेगी, और जहाँ पे वो फैमिली पूरी तरीके से अपनी बेटी की डेथ के आफ्टर अ फ्यू डेज, मैं आपको बता दूँ, जो है बयान देने के और हॉस्पिटल में जो है हॉस्पिटलाइज होने के और ये सब मुद्दा उठने के कुछ ही दिन बाद में उस लड़की की मृत्यु हो गई, और हम इसे हत्या भी कह सकते हैं। अब दैट क्वेश्चन इज़ आंसर इन द हैवी हैंडेडनेस ऑफ द यूपी गवर्नमेंट। यूपी गवर्नमेंट काफ़ी अपने आप को जो है बोल्ड गवर्नमेंट और काफ़ी हम कह सकते हैं चौकन्नी सरकार बताती है, और ये सरकार जो है पूरी तरीके से आम लोगों के जीवन जनजीवन के लिए कार्य करती है। तो वास्तविकता में अगर ऐसा है तो अब कहाँ है यूपी गवर्नमेंट? योगी आदित्यनाथ जी जो हैं वो काफ़ी फेमस हैं अपने बोल्ड बिहेवियर को लेकर, बट इस पूरे मुद्दे के अंदर वो कहीं पर भी लाइमलाइट नहीं हो रहे हैं, ना ही अपना कोई स्टेटमेंट दे रहे हैं। इवन पुलिस ने ये स्टेटमेंट दिया है कि हम जो है, हमारे पास जब रिपोर्ट दर्ज करवाने वो लोग आए थे तो हमने रिपोर्ट दर्ज भी की थी, उसे हॉस्पिटल एडमिट के भी करवाया था, और इतना ही नहीं हमने उसके उन लोगों के खिलाफ सख्त कार्यवाही भी की थी जिन लोगों ने इसके साथ में गैंगरेप किया था। ठीक है, तो ये सारी घटनाक्रम जो है एक डबल साइडेड पिक्चर नज़र आ रही है, जहाँ पे लड़की और उसके घर वाले ये कहते हैं कि उस फैमिली के साथ में बिल्कुल भी न्याय नहीं हुआ है, और अगर पुलिस जो है सपोर्ट करती तो शायद ये सब कुछ जो है अपने लेवल पे अब तक सुलझ चुका होता। लेकिन जिन लोगों ने, क्योंकि जिन लोगों ने रेप किया है वो अल्टीमेटली हिंदू फैमिली से बिलोंग करते हैं, रिच फैमिली से, और इस वजह से पुलिस उनके खिलाफ कोई कार्यवाही नहीं कर रही है। वहीं अगर पुलिस की बात सुने तो पुलिस का कहना है कि हम उस पर कार्यवाही कर चुके हैं, हमने जो है उनके खिलाफ FIR लॉन्च कर दी है। Reassuringly, the court has stepped in to restore a semblance of civility, uphold the law, taking suo moto cognizance of incidents that have shocked our conscience. ऐसी घटना जिसने हमारे रू रो खड़े कर दिए हैं, जिसने हमें पूरा झकझोर के रख दिया है, immense public importance and public interest यहाँ पर बिल्कुल matter करती हैं। And इलाहाबाद court का ये कहना है, उन्होंने promise किया है कि वो इस situation को बिल्कुल आम जन की जो है देख रेख में लेंगे, और आम जन को ध्यान में रखते हुए basic human violations और इतना ही नहीं fundamental rights का violation जो है इन सब को देखते हुए, इस particular family को देखते हुए न्याय ज़रूर मिलेगा इसकी family को। ठीक है, it remains to be seen in the courts rightful outrage and mounting public indignation are successful in making a dent in a wider culture of impunity that appears to be deepening in UP. okay, so the police graves missteps in Hathras have been preceded by a series of warning signals. The number of encounters grows in the states. Encounters बढ़ चुके हैं, 115 at last count हो चुके हैं, even as there are no action against any policeman for the extrajudicial killing. Extrajudicial killing के चलते जहाँ 115 लोग already बेमतलब मारे गए हैं, क्योंकि उन्होंने इस लड़की और फैमिली के अगेंस्ट के लिए आवाज़ उठाई है, और रिच जो है हिंदू हायरार्कियल फैमिली के सपूतों के लिए उन्होंने जो है उनके खिलाफ आवाज़ उठाई है, इसी के कारण इन लोगों को इसकी सज़ा मिली है कि 115 लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। और इतना ही नहीं, पुलिस जो है वो पूरी तरीके से इसी मुद्दे पर कार्य कर रही है। अच्छा, इस मामले में मुझे नहीं लगता
अच्छा, पुलिस जो है उसको किसी तरीके को कोई कोई भी किसी भी तरीके का कोई स्टेटमेंट नहीं दिया गया, या पुलिस को किसी तरीके का रोकने की बात नहीं कही गई है, और ना ही सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट द्वारा उन्हें किसी तरीके का कोई भी जो है ऑर्डर पास किया गया है फॉर एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग. ओके, सो ऑल दीज थिंग्स आर हैपनिंग. यूपी पुलिस जो है वो कंटिन्यू अपोज कर रही, कंटिन्यू लोगों को दबा रही है, लोगों के साथ बदसलूकी किए जा रही है. बट मैं आपको ये बता दूं कि रिसेंट अपडेट के मुताबिक हथरस के जो सब इंस्पेक्टर हैं उन्हें, सॉरी, एसपी जो हैं सब, या एसपी जो हैं हथरस के, उन्हें सस्पेंड कर दिया गया है रिसेंट न्यूज़ के अकॉर्डिंग. वो इसके अंदर कैरी नहीं किया है, बट रिसेंट न्यूज़ के अकॉर्डिंग हथरस के जो पर्सन हैं जो कि एसपी हैं, उन्हें सस्पेंड कर दिया गया है. और भी कई लोगों के खिलाफ कार्रवाई हो रही है पुलिस मैन के. तो सरकार बेसिकली वो नहीं है जो पुलिस की आड़ में आम जन की आवाज़ को दबाए. सरकार वो है जो पुलिस को हटा करके पुलिस के सपोर्ट के साथ में आम जन तक पहुंचे और आम जन की आवाज़ पर कार्य करे. तो ये सारी चीज़ें जो है इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर बताई गई है. अब हम नेक्स्ट डिस्कस करेंगे वो आर्टिकल जो है ये लिसन टू द कोर्ट लेबर लॉस पर बेस्ड है. लेबर रिफॉर्म जो रिसेंटली वेज कोड्स लॉन्च किए गए हैं उस पर बेस्ड है. वेजेस कोड्स जो लॉन्च किए गए हैं वो कहीं ना कहीं लेबर रिफॉर्म को प्रेजेंट करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं. लेबर रिफॉर्म मस्ट प्लेस कंसर्न्स ऑफ लेबर एट सेंटर मोर सो ड्यूरिंग अ पीरियड ऑफ अक्यूट डिस्ट्रेस इन द वीक्स आफ्टर द इम्पोजिशन ऑफ द नेशनल लॉकडाउन एंड इन द मिडस्ट ऑफ माइग्रेंट लेबर क्राइसिस अनफोल्डिंग अक्रॉस द कंट्री. सेवरल स्टेट गवर्नमेंट्स हैड इशूड नोटिफिकेशंस इंटेंडिंग टू प्रोवाइड इंडस्ट्री विद प्लेथोरा ऑफ एग्जेम्पशंस एंड रिलैक्सेशंस फ्रॉम द एग्जिस्टिंग लेबर लॉ. व्हाइल द मेजर्स वर ऑब्सटेंसिबली डिजाइन टू रिड्यूस द कंप्लायंस एंड रेगुलेटरी बर्डन ऑन फर्म्स ड्यूरिंग अ पीरियड ऑफ अक्यूट फिनेंशियल स्ट्रेस. In most cases, the relaxation proposed by the states ended up stripping workers on the basic form of protection afforded to them. They had the effect of chipping away at their bargaining power and doing away with redressal mechanism. At a time of greater vulnerability and deepening insecurity, while most states have withdrawn their proposals since in a welcome move the Supreme Court has stepped it. On Thursday it quashed one such notification by the Gujarat government that granted employers temporary relaxation from provisions of the Factory Act 1948 and calling it an affront of the workers right of law life and right against forced labor. So basically इस पूरे आर्टिकल के अंदर जो है लेबर लॉ पर वर्क किया गया है. लेबर रिफॉर्म की जो ज़रूरत है आज की डेट में, जिस तरीके से लेबर रिफॉर्म वर्क कर रहा है, उन सभी चीज़ों को यहाँ पर डिस्कस किया गया है. लेबर रिफॉर्म की किस तरीके से ज़रूरत है, कहाँ कहाँ ज़रूरत है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं. और हमारा जो फैक्ट्रीज एक्ट 1948 है उसके तहत जो राइट ऑफ लाइफ एंड राइट अगेंस्ट एक्सप्लोटेशन और फोर्स्ड लेबर जो है उसे यहाँ पे पॉइंट आउट किया गया है. इसके अलावा जो फिनेंशियल स्ट्रेस इन दिनों इंडस्ट्रीज़ की चल रहे हैं उसी के साथ में जो उनका जो है लेबर्स को अपनी फैक्ट्री से जॉबलेस कर देना अल्टीमेटली लेबर्स को भी कहीं ना कहीं उनकी लाइफ को इफ़ेक्ट कर रहा है. अल्टीमेटली वी कैन से दैट ये जो रिलैक्सेशन जो सरकार द्वारा प्रोवाइड, देखिए अल्टीमेटली वी नीड रिफॉर्म. एक बहुत सिंपल, अभी तो हमने एक बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन निकाल दिया कि सरकार जो है पीडी सिस्टम या अदर सिस्टम्स के थ्रू जो है फिनेंशियल हेल्प प्रोवाइड कर रही है किसी भी तरीके से लेबर्स को. बट दिस इज़ द अल्टीमेट, दिस इज़ नॉट द अल्टीमेट सोल्यूशन. सरकार की एक लिमिट है, सरकार एक मात्रा में लोगों को हेल्प प्रोवाइड करवा रही है, लेकिन जो ज़रूरतें इससे कहीं ज़्यादा है जितना सरकार दे रही है. तो अल्टीमेटली हमें क्या ज़रूरत है, देखिए इंडस्ट्रीज़ आर नॉट रॉन्ग. इंडस्ट्रियलाइज्ड पर्सनस और आई कैन से एंटरप्रेन्योर्स और बिजनेसमैन आर नॉट रॉन्ग दैट दे रियली डोंट हैव एनी अमाउंट व्हेन दे आर गोइंग इन अ हाइएस्ट क्राइसिस टाइम पीरियड. ओके, बिकॉज COVID-19 दे आर ऑल्सो सफरिंग अ लॉट ऑफ लॉसेज. इन दिस पर्टिकुलर टाइम ऑफ लॉसेज, इन दिस पर्टिकुलर सिचुएशन ऑफ लॉसेज, हाउ विल दे पे
दी लेबर्स, ओके, लेबर्स को कैसे पे कर सकते हैं, और ये सारी कंडीशंस के चलते लेबर्स क्या क्या जो है फेस कर रही है, उन पर क्या प्रभाव पड़ रहा है इन सारी चीज़ों का, ये सारी चीज़ें इस आर्टिकल में डिस्कस की गई हैं, ठीक है। The notification issued on April 17 को notification issue किया गया गुजरात लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट द्वारा सेक्शन 5 ऑफ द फैक्ट्रीज एक्ट जो है उसके तहत ये नोटिफिकेशन इशू किया गया, जिसके अंदर इंक्रीज द डेली वर्किंग आवर्स फ्रॉम 9 to 12, डेली वर्किंग आवर्स को 9 से 12 जो है बढ़ा दिया गया है, while also requiring employers to pay overtime wages at a rate proportionate to the ordinary rate of wages. So ordinary wages of rate of wages हैं उसके proportion में आपको जो है labor को extra pay करना होगा, और extra time जो वो दे रहा है जिस तरीके से hours बढ़ा दिया, तो extra time के लिए they have to pay for it instead of what was mandate under section 59 क्या mandate था, ये कोई compulsory नहीं है, बल्कि आपको अकॉर्डिंगली पे करना होगा जितनी ज़रूरत है। द नोटिफिकेशन वॉज सब्सिक्वेंटली एक्सटेंडेड ऑन जुलाई 20 को जो है इसे एक्सटेंड कर दिया गया, ओके, एंड द स्टेट गवर्नमेंट सॉट टू जस्टिफाई द चेंजेस ऑन ग्राउंड्स दैट COVID-19 वॉज अ पब्लिक इमरजेंसी एंड इट वॉज द कॉज ऑफ एक्सट्रीम फाइनेंशियल एक्सीजेंसीज। सो अल्टीमेटली वी कैन से दैट बोथ द एरियाज आर इन कंट्रोवर्सी, और आई कैन से बोथ द एरियाज आर सफरिंग अ लॉट, वेदर इट कैन बी द एंटरप्रेन्योर और इंडस्ट्रियलिस्ट और इंडस्ट्रियलाइज्ड एरिया, और वी कैन से द लेबर्स, अल्टीमेटली हु इज एक्चुअली फेसिंग द सिचुएशन, वर्स्ट सिचुएशन, दैट इज ओनली लेबर, एंड इफ लेबर इज फेसिंग सच प्रॉब्लम्स और सच सिचुएशंस, दैन वी नीड टू गो थ्रू द लेबर रिफॉर्म, वी नीड टू वर्क ऑन लेबर रिफॉर्म, we need to definitely change the criteria and sector or sections or working areas, or I can say every individual part of mechanism has to be developed in a different manner or have to be reformed, okay, so it is all about it. इस पूरे आर्टिकल में इसी चीज को यहाँ पर डिस्कस किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल इज़ बेस्ड ऑन IPL, IPL के राजस्थान रॉयल्स के एक और ऑलराउंडर जो पर्सन है, ऑलराउंडर प्लेयर है राहुल तेवाटिया, उनके बारे में बताया गया है कि उन्होंने संडे को जो है इंडियन प्रीमियर लीग के अंदर IPL के अंदर बहुत ही शानदार एक हीरोइक प्रदर्शन दिया है, और बिल्कुल अपने आप में जो है एक अननोन क्रिकेटर है जो इस तरीके से फेमस हो गया है, जिस तरीके से मोस्ट ड्रामेटिक वे में बॉलीवुड के हीरोज़ और हीरोइंस फेमस होते हैं, बॉलीवुड टाइप मोमेंट नज़र आ रहा था जब वो बिल्कुल हीरोइक लुक में उन्होंने जो है पल्प बीट किया, बीटन टू पल्प, एंड ड्रैग्स हिमसेल्फ फ्रॉम द डिच एंड डिमोलिशेस द गून इन द स्पेस ऑफ 8 डिलीवरीज एंड 15 मिनट्स, 15 मिनट्स में 8 डिलीवरीज के थ्रू अपने आप को हीरोइक सेक्शन में लेकर चले गए हैं तेवाटिया। तेवाटिया बिकम अ हाउस होल्ड नेम, तेवाटिया जो है एक हाउस होल्ड नेम है, फॉर दिस वन नाइट अलोन ही विल बी रिमेम्बर्ड फॉर अ लॉन्ग टाइम। उन्होंने जो एक रात में जो जलवा दिखाया है उसके लिए काफ़ी लंबे समय तक याद किया जाएगा इन्हें। Doing a Tevatia has already sneaked into the IPL lingo. Okay, only time will tell whether the talented all-rounder will be around for a long time or fade away. अब इनकी जो कैपेसिटी है, इनकी ये जो वर्किंग स्किल्स है जिसमें इन्होंने हीरोइक लुक दिया है एट द मोमेंट, तो ये सारी सिचुएशन लंबे समय तक रहती है या कुछ ही समय में फेडअप हो जाती है, ये सारी चीज़ें तो आने वाले टाइम में पता चलेगा। लेकिन तेवाटिया ने जो अपने आप में जो अपनी एक हम कह सकते हैं ड्रामेटिक जो सीन्स जो क्रिएट किया और जो शो किया हमें अपने टैलेंट के बारे में, तो हम ये कह सकते हैं कि भारत में टैलेंट की कमी बिल्कुल नहीं है। It was just like a fairy tale and IPL's fairy tales, and it was just like, you know, heroic situation is going on, hero type situation में आ गए थे वो, और वहाँ जो कुछ भी चल रहा था वो एक fairy tale नज़र आ रहा था। तो ultimately ये सारी चीज़ यहाँ पर discuss की गई है, और IPL के बारे में, उसके राजस्थान रॉयल्स के बारे में और तेवाटिया के बारे में, इसके अलावा और भी प्लेयर्स के बारे में डिस्कस किया गया है, बट ही वॉज द पर्सन मैन ऑफ द मैच आई कैन से। ओके, पॉल वल्थर्टी हु रेज्ड अ सेंचुरी इन बेयरली 50 बॉल्स एंड देन वैनिश्ड इवन क्विकर, और मानविंदर बिस्लाम हुज 89 फ्रॉम 48 बॉल्स वोन कोलकाता नाइट राइडर्स देयर मेडन
IPL silverware in 2012. IPL has given cricketers a moment of fame. IPL के थ्रू जो है काफ़ी अच्छा मोमेंट क्रिएट हो रहा है उन सारे क्रिकेटर्स के लिए जो अभी बिल्कुल हम कह सकते हैं गायब ही है, तो उन सारे क्रिकेटर्स के लिए, उन्हें फेम देने के लिए, उन्हें फेम प्रदान करने के लिए, फेम बनाने के लिए जिस तरीके से IPL वर्क कर रहा है उसी तरीके से IPL को फेम बनाने के लिए ये क्रिकेटर्स भी वर्क कर रहे हैं. ओके, सो IPL की फेरी टेल्स लाइक सिचुएशन को यहाँ पर डिस्क्राइब किया गया है. एंड राजस्थान रॉयल्स के राहुल तेवाटिया का जो हीरोइक सीन है उसे यहाँ पर डिस्कस किया गया है. ओके, द नेक्स्ट इज़ अबाउट गैंगरेप. हथरस का ही स्टोरी है, एक पार्ट ऑफ लार्जर स्टोरी हथरस. इट्स नॉट जस्ट अ वुमेन हु वॉज ब्रूटलाइज, सिर्फ एक वुमेन नहीं जो कि ब्रूटलाइज हुई, इवन उसकी स्पाइनल जो कॉर्ड थी उसे तोड़ दिया गया, उसे पूरी तरीके से तोड़ दिया गया, बल्कि भारत की स्पाइनल को पूरी तरीके से तोड़ दिया जा चुका है, भारत की स्पाइनल टूट चुकी है. What it is, basically on October 1st, the additional director general of police Prashant Kumar, apparently relying on the FSL, said that India's cause of death was injury to the spinal cord. No sperm was found and no rape occurred. किसी भी तरीके से जो है कोई sperm नहीं find out किया गया, ना ही rape हुआ पाया गया है. The officer would do well to note section 166A of the penal code that makes it a punishable offense for the police not to register a rape. Rape case register नहीं करने के लिए punishable offense होना चाहिए उस पुलिस डिपार्टमेंट के लिए जिसने इस तरीके का rape case दर्ज नहीं किया. That the body was cremated in a hurry makes it easier for him to spin the story. पूरी स्टोरी को देखिए, पूरी स्टोरी स्पिन अप कर ली गई है. मैं आपको इन शॉर्ट एक्सप्लेन कर देती हूँ इस पूरे आर्टिकल के बारे में और एक्चुअल सिचुएशन के बारे में. इट इज़ ऑल अबाउट द गैंगरेप ऑफ हथरस. एक 19 साल की युवती जो कि दलित फैमिली से बिलोंग करती है, उसके साथ में जबरन उसके घर ही के पास में रेप किया गया कुछ लोगों के ग्रुप ऑफ मैन द्वारा. और उसके साथ में रेप करने के बाद में उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी गई, उसकी जीभ पर, उसके मुंह पर काफ़ी चोटें नजर दी गई और उसके पैर की भी काफ़ी हड्डी टूटी पाई गई. और इन सब चीज़ों के चलते वो पैरालाइज हो गई. जब उसके द्वारा पुलिस कंप्लेन करवाने की गुहार की गई तो वहाँ पर हिंदू हायरार्की होने के कारण, हिंदू जो है सोसाइटी का वर्चस्व होने के कारण, पुलिसमैन द्वारा उस फैमिली की, उस लड़की की रिपोर्ट दर्ज ही नहीं की गई रेप से रिलेटेड. ओके, जी, वहीं अगर पुलिस का ये कहना है, कि ये जो सिचुएशन क्रिएट हुई है इसमें पुलिस कहीं पर भी फॉल्ट में नहीं है. पुलिस ने उन लोगों के अगेंस्ट जो है FIR दर्ज की थी और FIR दर्ज होने के बाद में जो एक्टिविटीज़ टेकन हैं वो भी क्रिएट की गई है. बट अल्टीमेटली व्हाट इज़ द सिचुएशन गोइंग ऑन, वास्तविकता ये है कि ये एक स्टोरी है जो पुलिस द्वारा क्रिएट की गई है. इवन इतना ही नहीं, जिन लोगों ने इनके लिए आवाज़ उठाने की कोशिश की, ये दलित फैमिली है और जिन लोगों ने इनके लिए आवाज़ उठाने की कोशिश की उन लोगों को भी पुलिस द्वारा मार दिया गया. एक्स्ट्रा जो हम कह सकते हैं एनकाउंटर के नाम पे एक्स्ट्रा जुडिशियल डेथ्स क्रिएट की गई है ना. तो हम ये जो पूरी सिचुएशन है ये शो करती है कि कैसे पुलिस व सरकार जो है लापरवाही की कगार पर आकर खड़ी हो गई है. कैसे पुलिस डिपार्टमेंट बहुत क्लियरली ये चीज़ कह सकता है या कह देता है किसी भी पर्टिकुलर फैमिली या किसी भी पर्टिकुलर सेक्शन के दबाव में आकर, या उसकी सुपीरियरिटी या प्रायोरिटी यूपी गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं खोखला करे. और सरकार का किस तरीके से, सरकार या पुलिस का जो पूरा डिपार्टमेंट है किस तरीके से एक पर्टिकुलर जो सेक्शन है उसके अगेंस्ट जाकर और एक पर्टिकुलर सेक्शन को सपोर्ट करते हुए सिचुएशन को पूरी तरीके से मोल्ड अप कर दिया. तो देखिए ये सारी सिचुएशन जो है इस पूरी स्टोरी पर बेस्ड है और ये एक्चुअली जो सिचुएशन क्रिएट हुई है जिस तरीके से पुलिस और हमारी सरकार, यूपी सरकार और पुलिस जो है पूरी तरीके से स्टोरी को घुमा रही है, उसको देखते हुए, उसको सुनकर ये लगता है कि उस लड़की की स्पाइनल नहीं बल्कि इस देश की स्पाइनल कॉर्ड टूट चुकी है. जिस देश का आधार सरकार है और पुलिस है, जब वो ही पूरी तरीके से घूम चुकी है, एक सोसाइटी पर बेस्ड है,
एक सेक्शन पर बेस्ड है, जब जुडिशियल सर्विसेज ही न्याय नहीं कर सकती, पुलिस जो न्याय की मूर्ति कहलाती है, न्याय के लिए कार्य करती है, जब वो ही न्याय नहीं कर सकती, तो हम किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट या व्यक्ति से कोई उम्मीद नहीं लगा सकते। और जब ऐसे पुलिस और डिपार्टमेंट्स का सपोर्ट होता है, तभी ऐसे रेपिस्ट रेप करके और इतना कुछ करके निकल लेते हैं, लेकिन उनके साथ कुछ भी नहीं हो पाता। तो ये सारी सिचुएशंस जो है वो यहाँ पे डिस्कस की गई है। कास्ट डिफरेंशिएशन का इफ़ेक्ट आज भी किस लेवल पर दिखाई दे रहा है हमें सोसाइटी के अंदर, किस तरीके से सरकार आज भी पुराने तौर तरीक़ों पर चल के हायर सोसाइटी, हायर क्लास, अपर क्लास के लोगों को सपोर्ट करते हुए चल रही है, और कैसे इन सब चीज़ों का इम्पैक्ट सोसाइटी के आम जन पे पड़ रहा है, ये सारी चीज़ें इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बताई गई है। ठीक है, so it is all about it. The next is a moment of shame. In Pakistan, protest over a rape turned into an anti-government movement. Pakistan में एक जो protest हुआ rape केस के खिलाफ, वो anti-government movement में तब्दील हो गया। जून 2013 से फेब 2015 तक 4,960 रेप केस दर्ज हुए पाकिस्तान में, with 6,632 arrest. ओके, हाउ मैनी रेपिस्ट वर पनिश्ड, कितने रेपिस्ट को पनिश किया गया, ओनली 219, एंड दैट टू विद अ लॉट ऑफ मिटिगेशन, वो भी बहुत सारे प्रयास, बहुत सारे खिलाफत, बहुत सारी चीज़ों के बाद में। पोस्ट द करंट इंसिडेंट्स, इमरान खान हैज़ कम ऑन टीवी टू से दैट ही वुड लाइक टू हैव अ लॉ दैट कैस्ट्रेट्स द रेपिस्ट, बट द वुमेन प्रोटेस्टिंग ऑन द स्ट्रीट्स ऑफ पाकिस्तान want him to punish the police officer who believes in the indictment of the raped women because she was driving late at night. Basically, इमरान खान जिन्होंने रिसेंटली जो है टीवी पर आकर के कहा कि उन रेपिस्ट के अगेंस्ट जो है वो बहुत कड़ा प्रस्ताव या बहुत कड़ा जो है कानून पास करेंगे, लेकिन वहाँ की गलियों में महिलाएं जो है पाकिस्तान की गलियों के अंदर प्रोटेस्ट क्यों कर रही है, क्योंकि उनका ये कहना है कि पुलिस ऑफिसर को उससे पहले सज़ा दी जानी चाहिए, क्योंकि पुलिस ऑफिसर्स का ये कहना है, ऑफिशल्स का ये कहना है कि वो महिला रात को ड्राइव क्यों कर रही थी, और अगर कर रही थी इसीलिए उसके साथ ये सब कुछ हुआ तो गलती भी उसी की है ना। मुझे अभी जो हथरस वाला जो पूरा केस है, पूरा सिचुएशन है, कहीं ना कहीं इसमें भी इस पर्टिकुलर सिचुएशन की छवि नज़र आती है कि पाकिस्तान में जैसे एंटी गवर्नमेंटल प्रोटेस्ट दिखाई दिया, वही चीज़ जो है अभी रिसेंटली हमने अभी हथरस के बारे में पढ़ा, तो बहुत जल्द हो गया ऐसा ना हो कि सरकार की इस सिचुएशन या स्टोरी को मोल्ड करने की जो ये सिचुएशन है, या सरकार के रेपिस्ट को या हिंदू हायरकी को सपोर्ट करने के लिए दलित फैमिली या अदर लोगों के लिए बैरिकेड्स लगा करके उन्हें जो है एक्सपोज करने की जो कोशिश की जा रही है, तो ये सारी चीज़ें जो वहाँ की जा रही हैं, कहीं ऐसा ना हो कि इन चीज़ों का इम्पैक्ट जो है इस तरीके से नज़र आए जैसा पाकिस्तान में नज़र आया, एंटी गवर्नमेंटल मूवमेंट ना बन जाए वो। इस चीज़ का ध्यान सरकार को ही रखना होगा, और उसके लिए सरकार को कार्य करने की ज़रूरत है। खालिद अहमद जी का आर्टिकल है, बहुत अच्छा आर्टिकल है, जिसमें इन्होंने पाकिस्तान न्यूज़वीक पाकिस्तान के जो है ये राइटर है, कंसल्टेंट एडिटर के राइटर हैं, ठीक है, कंसल्टिंग एडिटर है मतलब, और इसके अलावा जो है इन्होंने इस आर्टिकल को बहुत ही सुंदर तरीके से पेश किया कि किस तरीके से एक रेप केस जो है एक प्रोटेस्ट बन गया, एंटी गवर्नमेंट मूवमेंट बन गया, है ना, उसका प्रोटेस्ट जो है वो एंटी गवर्नमेंट मूवमेंट बन गया, वही जो सिचुएशन है हमें यूपी के हथरस के अंदर नज़र आ रही है। ठीक है, सो इट इज़ ऑल अबाउट इट, इट इज़ अ मोमेंट ऑफ शेम दैट एंटी गवर्नमेंट मूवमेंट बन जाना, जहाँ पे गवर्नमेंट का सपोर्ट होना चाहिए ऐसी कंडीशन में, ऐसी सिचुएशंस में, वहाँ पे सरकार ने इतना खुद को गिरा दिया है कि वहाँ पे एंटी गवर्नमेंट मूवमेंट्स क्रिएट होने लगे हैं, जबकि वो एक रेप केस था। और यही चीज़ हमें हथरस के इस मैटर में भी नज़र आ रही है, एक रेप केस से एंटी पुलिस तो बन ही चुका है, एंटी गवर्नमेंटल मोमेंट बन जाता है, तो अपने आप में ये सरकार के लिए और इस देश के लिए बहुत ही शर्मनाक मोमेंट होगा। ओके, सो इट इज़ ऑल अबाउट इट। नाउ माई ब्रेन इज़ ओनली अ रिसीवर इन द यूनिवर्स, देयर इज़ अ कोर फ्रॉम विच वी ऑब्टेन नॉलेज, स्ट्रेंथ एंड इंस्पिरेशन। मेरा ब्रेन जो है वो रिसीवर है इस यूनिवर्स के अंदर, जहाँ पे खूब सारा ज्ञान है, और उस गहराइयों से ज्ञान
मैं ऑब्टेन करता हूँ या मेरा ये दिमाग ऑब्टेन करता है, रिसीव करता है, जो कि इस दुनिया में कूट कूट के भरा है. नॉलेज, स्ट्रेंथ और इंस्पिरेशन इस दुनिया में, इस पृथ्वी पर बहुत अधिक मात्रा में अवेलेबल है. बस उसकी गहराइयों में जाके उसे रिसीव करने की ज़रूरत है, जो आपका दिमाग कर सकता है. तो अपने दिमाग को एक्टिव रखिए, रिसीविंग मोड में रहिए और हमेशा नॉलेज, स्ट्रेंथ और इंस्पिरेशन गेन करते रहिए. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय, टेक केयर, हैव अ ग्रेट टाइम अहेड. घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए. जिस तरीके से केसेस बढ़ रहे हैं, अपने आप को सुरक्षित कीजिए. और बेस्ट ऑफ लक फॉर ऑल दोज एस्पिरेंट्स जो आने वाले वक्त में एग्जाम देने वाले हैं. बाय बाय, टेक केयर, हैव अ ग्रेट टाइम अहेड. एंड प्लीज़ डू वॉच, डू लाइक, डू शेयर एंड डू सब्सक्राइब. एंड ऑल्सो कीप वॉचिंग, कीप लर्निंग. बाय बाय.